चुप। हेलो, ये मेरी मम्मी है शकुंतला देवी कोठारी। इनको स्नोरिंग की समस्या थी और तो इन्होंने डॉक्टर सुब्रमण्यम को कनेक्ट किया, उनसे अपॉइंटमेंट लिया और डॉक्टर सुब्रमण्यम ने एक टेस्ट करवाया जिसके हिसाब से मम्मी को 49 टाइम्स इन वन नाइट उनका ऑक्सीजन ब्लॉक हुआ। तो डॉक्टर सुब्रमण्यम ने इनको सीपैप मशीन रिकमेंड किया और करीबन 1 डेढ़ महीने से सीपैप मशीन हम यूज़ कर रहे हैं और उसका रिज़ल्ट अच्छा सेटिस्फैक्ट्री है। इनका सांस का ब्लॉकेज भी कम हुआ और इनकी स्नोरिंग भी बंद हुई। आगे होपफुली ये और अच्छा रिज़ल्ट दे, ऐसी आशा रखते हैं।